वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। तुसी देख रहे हो सिंघनाद टीवी। सिंघनाद टीवी तुहाडी अपनी आवाज़, कौम दी आवाज़। साडी मिशन स्टेटमेंट, भै काहू को देतना नह भै मानत आन। अज असी गलबात करनी है होली बनाम होला महला। जो सिख कौम दे विच होला महला प्रचलित है, अज वो किस पद्धर दे उत्ते खड़ा है ते गुरु ने किस काम लई सानू साजिया सी, होला महला जिहड़ा शुरू करिया सी उन्हां ने। ते दूसरा नाल दी नाल जो आनंदपुर साहब होले महल्ले ते जो घटना वापरी है, एक सिंह नू जिहड़ा हुल्लड़बाजा ने उत्थे उहनू मार दिता, ते उहनां दे परिवार वास्ते जो उस विशेष दिन नू जो दुख उहनां नू बार बार याद आऊगा, उहदे बाबत वी असीं गल्लबात करांगे। ते मेरे नाल जुड़े हुए ने सरदार रजिंदर सिंह, श्रोमणी खालसा पंचायत। सब तो पहला फतेह की सांझ पाने सरदार रजिंदर सिंह जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। बबर शेर सिंह जी, आप जी नू सिंघनाद टीवी के सारे दर्शकों नू दास वालों वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जी सरदार रजिंदर सिंह जी, जिस तरह आपां पिछले दिनों दे विच जो लंघिया होला महला, ते बहुत सारिया जड़ियाँ वीडियो देखने को मिली, किस तरह जड़े आ सिख अपने उत्ते रंग डोल के, ईवन स्पैशली तौर पर मैं कहाँगा कि हजूर साहब जिस तरह नुमाइश की जाती है, जो हिंदूवादी होली मनाई जाती है उन्होंने वालों जो की जाती है, वो किस तरह ये सारे वर्तारे को देखते हो कि गुरु साहबां ने जो होला महल्ले का उत्सव सानू दिता सी ਉਹਦਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ। ਜੀ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਆਵਾਂ, ਜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਹੋਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜੀ ਇਹਦੇ ਦੋ ਥਿਊਰੀਜ਼ ਨੇ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲਦੀਆਂ। ਜੀ ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਸੱਚੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਥਿਊਰੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਰਨਾਕਸ਼ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਹਲਾਦ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕਹਿਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੰਨੇ, ਬਿਲਕੁਲ, ਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਸਕੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲਈ ਸਕੀਮ ਲਾਈ। ਜੀ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਸੀ ਹੋਲਿਕਾ, ਹਾਂ, ਔਰ ਉਹਨੇ ਸਕੀਮ ਇਹ ਲਾਈ ਕਿ ਹੋਲਿਕਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਗੋਦੀ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਤੂੰ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾ। ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵਰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗ ਸਾੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਜੀ, ਹੋਲਕਾ ਨੂੰ ਜੀ, ਤੇ ਇਹ ਸੜੇਗੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਸੜ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰਾ ਖਹਿੜਾ ਛੁੱਟ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹ ਕਰ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਹੋਲਕਾ ਸੜ ਗਈ ਜੀ ਤੇ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਬਚ ਗਿਆ ਜੀ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹੋਲਕਾ ਸੜੀ ਉਹਦੀ ਖੇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਡਾਈ ਗਈ ਜੀ, ਭਾਵੇਂ ਹੋਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਥਿਊਰੀ ਇਹ ਹੈ ਜੀ। ਦੂਜੀ ਥਿਊਰੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਨੇ ਚਾਰ ਵਰਣ ਬਣਾਏ, ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਖੱਤਰੀ ਵੈਸ ਸ਼ੂਦਰ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਤਿਉਹਾਰ ਸਨ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਉੱਪਰਲੀਆਂ ਤਿੰਨ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਨ, ਤਿੰਨਿਆਂ ਵਰਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਨ, ਸ਼ੂਦਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਤਿਉਹਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੀ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਤਿਉਹਾਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਹੋਲੀ ਦਾ। ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨੀਚ ਕਰਮ ਸਮਝ ਕੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਾ ਪਲਿਆ ਪੜਿਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਖੀਂ ਵੇਖਿਆ ਦੱਸ ਸਕਣਾ ਵੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕਈ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੂੜਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਤੇ ਇਹ ਹੋਲੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਮਨਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 'ਚ ਚਾਰ ਪੰਜ ਦਿਨ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹਦਾ ਜੀ। ਤੇ ਉਹ ਥੱਲੋਂ ਕੋਈ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉੱਪਰੋਂ ਪਹਿਲੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੋਂ ਦੂਜੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੂੜਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਉਹ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸ਼ੂਦਰਾਂ ਤਿਉਹਾਰ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਚੱਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਧੂ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਦੇਖੋ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਕੋਈ ਲੁਕੀ ਛਪੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਇਸ ਤਿਉਹਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਈ
मैं तो यही कहांगा जिहड़ा दा आचरण चंगा नहीं वो इहदा फायदा चुक के दूसरियां दे धीआं भैणां नूं परेशान करन दा भी मौका लभदे ने, बहाना बिल्कुल लभदे ने। बिल्कुल जी। हुण जिस वेले इहदे नाल ऐसियां कहानियां जोड़ दित्तियां गईआं भी कृष्ण जी गोपियां दे नाल होली खेडदे सन ते इस तरह करदे सन, उहदे नाल दूजिआं नूं भी जिहड़ा है इक राह खुल जांदा है। बिल्कुल ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਖਿਹੜਾ ਛੁਡਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਫੱਗਣ ਦੀ, ਫੱਗਣ ਵਧੀ 15 ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜੀ। ਮਤਲਬ ਸਿਰ ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਸੁਦੀ ਸੁਦੀ, ਹਾਂ ਫੱਗਣ ਸੁਦੀ 15 ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਹਰ ਵਾਰੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਕਰਕੇ ਹਰ ਵਾਰੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਪੁਰੇਵਾਲ ਜੀ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਕੈਲੰਡਰ ਨਾਨਕਸ਼ਾਹੀ ਕੈਲੰਡਰ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਿਨ ਨਿਯਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਜੀ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ 14 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ 8 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਇਹ ਫੱਗਣ ਸੁਦੀ 15 ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ, ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਫਿਕਸ ਡੇਟ ਹੈ ਉਹ। ਇਹ ਫੱਗਣ ਸੁਦੀ 15 ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਹੋਲੀ ਦੇ ਦਿਨ ਲੰਘਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਹੋਲਾ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਔਰ ਹੋਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਜੀ ਬਜਾਏ ਇਸ ਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਮਸਤੀ ਮਾਰੋ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਕਾਲਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਕਾਲਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਲਾਲ ਕਰੋ, ਪੀਲਾ ਕਰੋ, ਉਹ ਤੇ ਉਹੀ ਕੁਝ ਹੀ ਰਿਹਾ ਨਾ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਉਹਦੀ ਬਜਾਏ ਮਹੱਲਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ, ਦੋ ਟੀਮਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਕਰਨ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਜੀ ਤਾਂ ਕਿ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਕਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰੀ ਫੌਜਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੈਗੂਲਰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਸਾ ਰੈਗੂਲਰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ, ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਜੀ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਪੁਰਾਤਨ ਇਤਿਹਾਸਕ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਵੀ ਚੂੜਾਮਣੀ ਜੀ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਪ੍ਰਤਾਪ ਸੂਰਜ ਗ੍ਰੰਥ ਹੈ ਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜੀ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਗ੍ਰੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ, ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਬੜੀ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅਕਾਲ ਪੈ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜੇ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰ ਹੋਏ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਵੇਖੀਏ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਪਰ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਮਾਨਤਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਅਤ ਦੁਖਦਾਈ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਜਿਸ ਹੋਲੀ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਖਿਹੜਾ ਛੁਡਾਇਆ ਸੀ ਜੀ ਹੋਲਾ ਮੱਲਾ ਤਾਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕੁਝ ਨਿਹੰਗਾਂ ਤੱਕ ਵੀ ਉਹ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਮਾਰਸ਼ਲ ਆਰਟ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਗੱਤਕਾ ਵਗੈਰਾ ਦੇ, ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਵੀ ਰੰਗ ਰੁੰਗ ਪਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਰੈਫਰੈਂਸ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਹੁਣੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਤਖ਼ਤ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਲੀ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ ਅੰਦਰ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਡਰਮ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਡਰਮਾਂ 'ਚੋਂ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਰੰਗ ਸੁੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਾਣੀ ਸੁੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਵਾਲਾ, ਔਰ ਲੋਕੀ ਬੜੇ ਚਾਅ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਸਿਰ ਕਰ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ ਤਖਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਤਖਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ ਇਹ ਗੁਰਮਤਿ ਵਿਰੋਧੀ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੋਂ ਸੇਧ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਹੋਲੀ ਤੋਂ ਖਿਹੜਾ ਛੁਡਾਉਣ ਲਈ ਹੋਲੇ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਵਿਆਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜੀ ਉੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬੜਾ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਤਾ ਹੋਲੀ ਕਿੰਨੀ ਸੰਤ ਸੇਵ ਰੰਗ ਲਾਗਾ ਅਤ ਲਾਲ ਦੇਵ ਆਜ ਹਮਾਰੇ ਗ੍ਰਹਿ ਬਸੰਤ ਗੁਣ ਗਾਏ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮ ਬੇਅੰਤ ਜੀ ਆਜ ਹਮਾਰੇ ਬਣੇ ਫਾਗ ਪ੍ਰਭ ਸੰਗੀ ਮਿਲ ਖੇਲਣ ਲਾਗ।
सतगुरु ने बाणी में समझाया भी सत्संगत करो, जी उतों कोई चंगी सिक्ख्या लैके आओ, उस अकाल पुरख के गुण गाओ रल के बह के। बिल्कुल आ एक दूजे का मूंह काला करी जाना, एक दूजे को छेड़खाड़ करन दे वास्ते उन्हों वरतना, जी ये कदी त्योहार होया ते कदी खेड होई। बिल्कुल बिल्कुल जी लेकिन अब बदकिस्मती ऐसे कौम दी के सिख नू आप ही नहीं पता कि सानू ये तो कैड़ा चुड़ा के किस पासे लाया। बिल्कुल जी संत सेव वाली होली वाला गलत है जड़ी है वो शायद ही कितने तुम वेखन नू मिले। हाँ वो तो बिल्कुल दूर रह गई है गल हाँ ये तो है सिद्धांतक पक्ष। जी हुण उहदे बाद जिहड़ा असीं सिस्टम बना लिया, जी असीं अपने हर त्यौहार में एक मेला बना लिया, जी चाहे साहबजादों का शहीदी वाला समय, चाहे होला महल्ला, जी सारे पंजाब के विचों भीड़ा जांदियां ने। बिल्कुल और एक जरा नवा काम चलिया है मोटरसाइकिल ते मुंडीर दे जाण वाला, जी शरारतां नशे सब कुछ नाल जाता बिल्कुल है। सिर ते केस नहीं, गुरु की मोहर नहीं, मुंह ते दाढ़ी नहीं, ना सिर ते पग है, रुमाल बन ले ते मुंडीरां तुर पईयां और सब शरारतां ते आपस दे विच रेसां लग रहियां ने। आ जी जिहड़ा बिगाड़ होया, दो बड़े मंदभागे बिगाड़ होए ने। तुसीं ते गल कीती एक जिहड़ा नौजवान मारिया गया, हाँ बिल्कुल वो जिहड़ा सीगा कैनेडा दा PRC मुंडा जी प्रदीप सिंह प्रिंस हाँ जी जी एग्जैक्टली exactly, स्पेशली वो कर हाँ होला दिया महला वेखण आया सी कैनेडा तो ते। दूसरा जिहड़ा थोड़े उत्थे मणिकरण वापरिया वह भी इस नाल संबंधित है। जी हुण मैं पहला मणिकरण वाले नाल गल कर लवां, फिर प्रिंस बारे मैं जी आउना। जी जी बिल्कुल मणिकरण जिहड़ा असीं कहिंदे आ गुरद्वारा बनिया होया है, हाँ जी उत्थे कहिंदे ने कि गुरु नानक साहब आए सन। हुण जे गुरु नानक साहब उत्थे गए सन ते वह कोई उड़ के ते उत्थे नहीं गए होणगे, इहदा मतलब हिमाचल के वड्डे एरिए का उन्होंने दौरा किया होगा, पैदल तुर के गए होणगे, तो कई जगह बिल्कुल ठहरे होणगे। बिल्कुल उस गल की महत्ता इस करके बनाती गई भी उहदे सामने जिहड़ा पानी वगदा उहदे नाल, उहदे विच कुछ पानी जिहड़ा एक जगह के उत्ते उबलता है, गर्म होंदा है, बिल्कुल उहदी महत्ता बनाती गई। उहदे विच हुण कई बारी उह चौल उबाल के विखा दिंदे ने जी, देखो इहदे विच पाणी दे विच चौल पाए, गुत्थी च बन के ते उबल के आ गए। इहो जे जे पाणी दे सोर्स पहाड़ां दे उत्ते कई जगह ते ने। जी बिल्कुल मैं दो तीन दो ढाई साल पहले दी गल है, इत्थे शिमले दे कोल उत्थे भी जगह है, तत्ता पाणी कहिंदे ने उहनूं, उत्थे भी इहो जिही है। बिल्कुल और साइंसदानों ने जिहड़ी खोज कीती है वो ये है कि पहाड़ां दे विच जिथों ये नदियां वगदियां ने, जिहड़ी जगह दे उत्ते थले सल्फर होवे ना, जी उत्थों जो पानी लंघदा उपरों दी वह बॉयल करना शुरू कर दिंदा है। पानी दे नाल सल्फर दा कुछ इहो जिहा रिएक्शन है कि उहदे नाल जिहड़ा है वह बॉयल करना शुरू कर दिंदा है। हुण इसे गल नूं लै के तो उत्थे एक हरी जी सन, वो जी अपने आप संत हरी जी कहिंदे सी, बाबा हरी जी, उन्हें एक डेरा बनाया और यह प्रचलित किया कि यह गुरु नानक साहब इतने आए सन। हुण असीं वेख्या कि साडी दूजी कौम जिहड़े साडे नाल भाई हिंदू कौम है, वह पहाड़ां दे उत्ते जांदे तीरथ करन वास्ते। हुण बिल्कुल असीं किसी की माती नूं नालों घट थोड़ी हाँ, असीं भी क्या पहाड़ां ते जाणा है। ये मणिकरण वाला काम जिहड़ा बड़ा जोर फड़ गया। जी हुण जिस वेले नवा लभ गया पहाड़ दे उत्ते हेमकुंट, ते उत्थे हो गया भी गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने उत्थे तपस्या कीती सी, ते हुण बहुतियां मुहाड़ां जिहड़ियां ने उह हेमकुंट नूं मुड़ गईयां, ते मणिकरण कुछ घट गया। बिल्कुल लेकिन होले वाले दिन क्योंकि आनंदपुर साहब आए हुंदे ने, उत्थों खास तौर पर बहुत जिहड़े नौजवान ने मोटरसाइकिल वगैरह ते उत्थे चले जाते हैं।
देखो जिहड़ियां दो खबरां आ रहियां दोनों बड़ियां दुखदाई ने। बिल्कुल असीं बड़ा प्रचारिया कि देखो जी उत्थे सिखां नूं मारिया जा रिहा, सिखां उत्ते कीता जा रिहा है। अज भारत देश का माहौल जिहड़ा है बड़ा बरूद दे उत्ते खड़ा है। बिल्कुल आपस दे विच इहो जिहा माहौल क्रिएट कर दिता है इत्थे दे लीडरां ने जी ये बरूद बनिया पिया, माड़ी जी चीली लगन की देर है तो उस वेले फट पैंदा। इस माहौल दे विच हर नागरिक का एक फर्ज बन जाता है कि वह बड़ा संभल के हर गल करे। हाँ बिल्कुल सच्चाई की है ये तो बड़ी इन्वेस्टिगेशन का काम है, इन्वेस्टिगेशन तो बाद सामने आ सकती है। बिल्कुल जी लेकिन ऐसियां गल्लां भी आ रही ने कि जेडे मोटरसाइकिलों के मुंडे गए सन उन्होंने किसी बच्ची नाल कोई शरारत करने की कोशिश भी। हाँ बिल्कुल ये भी खबर आ रही ने। जे ये सच्चाई है तो ये बहुत ही दुखदाई गल है। तुसी बाहर जाके दूजी स्टेट दे विच की मैसेज देना चाहते हो अपनी कौम बारे? बिल्कुल जी साडी कौम दे उत्ते ते माण कीता जांदा है कि दूजियां दी धीआं भैणां दी पत्तर बचाउंदे ने, उहदे वास्ते आप कुर्बानियां दे दिंदे ने। ते जे इहो जिहा मैसेज बाहर जावे वी इत्थे आ के सिख जिहड़े ने साडियां धीआं भैणां नूं छेड़दे ने, ते इस तों वध शर्मिंदगी दी गल की हो सकदी है? बिल्कुल जी दूजी जिहड़ी गल आ रही है, आई विश मेरा वाहिगुरू मेहर करे ये गल झूठी होवे, जी पर गल आ रही है, इस करके मैं कर रहा ताकि जे ये सच्ची नहीं भी तो अगों भी ये ना कदी होवे। जी दूजी गल आ रही है कि उत्थे गली दे विच एक मंदिर सी, जी उहदे अगे जकारे छड्डे गए ने। हुण कहा जाता है कि वह लंघ रहे सन तो जकारे छड़ दे लंघ रहे सन, वो एजिटेट हो गए। जी जिसलिए सानू पता है कि माहौल यहो जहा चल रहा है तो असी किसी के धर्म स्थान अगे क्यों यहो जहा करिए जिहड़ा असी नहीं चाहते कि साडे धर्म स्थान अगे कोई करे। बिल्कुल बिल्कुल जी असी चाहते हैं कि साडे गुरुद्वारे के अगे आ के कोई वो दूजे नहरे मारने शुरू कर दे, बिल्कुल जी असी उदों भी दोनों फिर ही जिहड़े गल्लां। उदों फिर कृपाना लै के पै जावांगे भी इत्थे क्यों मारदे आ। हाँ जी, तो दोनों ही गल्लां दुखदाई ने। बिल्कुल उहदे विचों जिहड़ा कुछ निकलिया वो कुछ चंगा तो निकल नहीं सी सकदा, गांधी निकलना सी। जी हुण दूसरी गल जिहड़ी है प्रिंस वाली, वो होर दुखदाई है। मैं हुणे बेनती कीती सी कि असीं अपने त्योहारां नूं एक मेला बनाता है, बिल्कुल कई तरह के लंगर, और हुण कुछ थोड़ा जहा मैनूं पता लग्गा कोई घटिया, मैनूं नहीं पता मैं गया नहीं, लेकिन मैनूं पता लग्गा थोड़ा जहा घटिया, नहीं तो मैं पहला देखता रहा उत्थे लाउड स्पीकर लगे ने, आ जाओ जी पूड़ियां का लंगर, आओ जी भठूरियां का लंगर, आओ जी फलानी चीज का लंगर, भांत भांत के बनाए हुए ने। लंगर के नाँ के उत्ते ही उत्थे मेला वाला बनिया होया काम। बिल्कुल ही काम मेला बन के रह गया हाँ, असी कोई गुरमत लैन तो उत्थे जा नहीं रहे, मेला जी बिल्कुल बनाने लई जा रहे हैं, तो सिर्फ मेला बनाने लई जावांगे तो उहो जिहा माहौल होएगा। जी बिल्कुल हुण जिहड़ी मुडीर दी गल आपां कर रहे सी कि उत्थे गई ते उत्थे ये होया, उहो जी मुडीर इत्थे सी, ते कोई भी सूझवान सिख जिहड़ा है वो जरूर वेख के आखेगा भी तुसीं इह की कर्म कर रहे हो। हाँ बिल्कुल इस नौजवान की असल गलती इन्नी है सिर्फ। बिल्कुल जदों उत्थे उन्हें मारिया एक जा रहा बंदा सी कैनेडा तो स्पेशली आया है जी जी बिल्कुल मैं कह इस रहा मौके के उत्ते, हाँ ते उन्हें वेख के तो दुख लगेगा। बिल्कुल जी बिल्कुल नाले जेड़े परिवार का बच्चा चला गया उस परिवार वास्ते होला महल्ला उन्हां दी याद दे विच किस तरह बैठेगा किस तरह वो होले महल्ले नूं याद करया करनगे उस नूं लैके। जदों एक होर भी गल इहदे विच आ रही है जदों वो वीडियो भी आपां देखियां ने जदों उस बच्चे नूं मारिया जा रहा सी मंडीर वल्लों ते बहुत सारे जिहड़े लोग तमाशबीन जिहड़े आ उत्थे खड़ के देख भी रहे सी पग्गां वाले ते कुछ वीडियो विच किसी ने इदां दियां कोशिश भी नहीं की कि इन्हों नूं रोकया जाए, छुड़ाया जाए। हाँ ईवन तुसीं देखो ये भी बाद च कहा जा रहा कि ये जिहड़ा प्रदीप सिंह सीगा ये किसे जथेबंदी नाल निहंग सिंह जथेबंदी नाल संबंधित नहीं सी
जी जे हाँ ते हालांकि अपने होले महल्ले दे उत्ते निहंग सिंघां दा ज़्यादा बाकी जगह नालों जिहड़ा ज़्यादा बोलबाला हुंदा उत्थे ज़्यादा निहंग सिंघ हुंदे आ ते हालांकि उत्थे इदां दी घटना नहीं होनी चाहीदी क्योंकि इत्थे आपां फतिहगढ़ साहब भी देखदे हां जदों कोई सिर नंगा हुंदा उहदे सिरां ते भी सोटियां मारियां जांदियां ने कोई टोपी वाला हुंदा उहदे सिरां ते भी जिहड़ियां सोटियां मारियां जांदियां ने पर जदों एड्डी वड्डी घटना हो गई वह भी किन्ने लोगों के सामने उत्थे घटना हो रही है लेकिन किसी का हिम्मत नहीं पई कि उन्होंने छड़ा दिता जाए जां उन्होंने रोक दिता जाए। एक जिहड़ा निहंग सिंह उहने पिछे ईवन ढाल भी पाई हुई सी पूरे बाणे दे विच सी उहनूं उत्थे को के जिहड़ा मारिया गया। गल इस तरह जी भी मंडीर दे अगे कोई भी खलोना नहीं चाहता, जी हर एक नूं अपनी जान दा हुंदा है। ये इकला कलाता है इन्होंने सिख कौम दे उत्ते। जी बिल्कुल बिल्कुल जे असी हिमाचल दा कहने हां भई उन्होंने सिखां नूं मारिया हाँ ते इत्थे की जस्टिफिकेशन दोगे किन्ने किन्नू मारिया हाँ बिल्कुल किन्नू किन्नू दोष दमोगे। किन्नू दोष दोगे। ये तां इक एडे खास त्योहार दे उत्ते एक कौम दे मत्थे दे उत्ते कलंक ला के रखता है। बिल्कुल जी और बिल्कुल जी मैं तां इक बेनती करांगा सारे अपने कौम दे वारसां नूं, खास तौर ते जिहड़े पिंडां दे विच मेरे वीर भैणां वसदे ने, कि अपने बच्चियां नूं जरा चेक करो किस पासे जा रहे हैं। मैं बिल्कुल नहीं कहता कि उत्थे नहीं जाना, लेकिन उत्थे जाओ कुछ गुरु की बख्शिश प्राप्त करने वास्ते, जी बिल्कुल गुरु की सिक्ख्या लैण वास्ते। अब्बल तां जे होला मोहल्ला ही मनाउणा है ते अपने शहरां दे विच इहो जिहे प्रोग्राम रखो कि गतके दे मुकाबले होण। हाँ बिल्कुल असली तरीका तो वो है, हाँ उस जगह दी वो सिर्फ मत्था थोड़ी है। बिल्कुल वो तो एक पार्टिकुलर उस जिहड़ी एक्टिविटी है जां आपां कह लईए उस उत्सव दी है उस दिन दी है। हाँ, वो हर शहर दे विच होवे ताकि ओदे तो नौजवानों नूं प्रेरणा मिले, लेकिन बिल्कुल जी सारिआं ने चुक के कोई ट्रैक्टरां नाल चुक के तुर पैणा, किसे गड्डियां चुक के तुर पैणा ते कुछ मंडीर ने अपना मोटरसाइकिल चुक के तुर पैणा, तो हुल्लड़बाजी करते जाना है तो उत्थे जाके भी हुल्लड़बाजी करनी है। ये तो बड़ा दुखदाई है। बिल्कुल जी बिल्कुल बड़ा कोई दुखदाई भला बंदा तां अगों अपनी संतान नूं उत्थे भेजण तों पहलां 4 वारी सोचेगा। बिल्कुल जी एक परिवार का नौजवान बच्चा चला गया, उसका असर जिहड़ा पता नहीं किन्ने परिवारों ते पाएगा। बिल्कुल जी बिल्कुल ईवन देखो तुसी जदों ये अनाउंसमेंट प्रशासन वालों कर दिती गई कि वह किसी निहंग सिंह जथेबंदी नाल कोई संबंध नहीं सी जदों गल निहंग बाणे दी आई कि उन्हें उदा ही बाणा पाया सी। एक तो इत्थे हाँ भी जी सवाल खड़ा हुंदा कि बाणा स्पेसिफिक किसी जथेबंदी वालों थोड़ी अलाउड है भी जे जथेबंदी का तदे ही बाणा पा सकता वो ये तो इंडिविजुअल कोई भी पा सकता। सिख दा पहरावा है जी, सिख दे बिल्कुल पहरावे दे विच एक पहरावा है, हाँ बिल्कुल और सिख दूसरी दे फिर अलग जिहड़ी पहरावे। गल सामने आई है कि जदों तुहानूं पता कि एक एड्डा वड्डी जिहड़ी घटना हो गई है और उहदा परिवार जिहड़ा वो लाइव हो के अपना दुख दस रहा है तो किसे खास मेरे ख्याल एक दो जिहड़ियां सत्कार कमेटियां वल्लों उहनां नाल राबता कीता गया कल परिवार नाल तो उत्थे वो पहुँचे भी ने बंदे तो कुछ ने प्रशासन नूं भी ताड़ना कीती है कि जल्द तो जल्द जिहड़े इहनां दे कातल ने उहनां नूं फड़ के जिहड़ा सज़ा सख्त तो सख्त सज़ा दी जाए। उस तो इलावा होर किसी वड्डी संस्था वालों नहीं कोई इदा लग्या दिखिया कि उन्होंने नाल कोई खड़ा होवे कोई दुख की घड़ी के उन्होंने नाल शामिल होया होवे। देखो सब तो पहला तो फर्ज बनता सी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का, जी क्योंकि उत्थे सारा प्रबंध करने का जिहड़ा जिम्मेवारी है श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की है, भावें ये उन्हां दा प्रबंध जिहड़ा सिर्फ गुरुद्वारा साहब के अंदर तक सीमित नहीं, हाँ बिल्कुल उस पूरे नगर के नाल संबंधित है। दूसरा जिम्मेवारी बनती है पंजाब की सरकार की, जी ये श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का भी एक फेलियर है, पंजाब सरकार का भी फेलियर है। जी
दिन दिहाड़े कुछ बंदियां ने रल के कुट के एक बंदे नू मार दिता नौजवान नू। ये पंजाब सरकार का भी बड़ा वड्डा फेलर है। बिल्कुल बिल्कुल इदां दी थावां ते पुलिस आम हुंदी है, चप्पे चप्पे दे जिहड़े सीसीटीवी कैमरे भी लाए जांदे ने, ते बड़ा प्रबंध पुख्ता प्रबंध हुंदे आ, पर उस दे बावजूद भी और कोई मतलब 1-2 सैकंडां दी गल नहीं हैगी, उहनूं समां लग्गिया उस चीज़ नूं, ते वो नाल दी नाल जिहड़ा लाइव होया वो जो उत्थे घटना वापर रही सी, ये बड़ा दुखदाई है बबर शेर सिंह जी, एक होर बड़ा वड्डा सवाल बन गया जी। भी उत्थे कोई कुछ भी कर्म कर रहा है, इहदा मतलब कोई उहनां नूं रोके ना, समझावे ना। हाँ बिल्कुल जो भी मर्जी उत्थे गलत हो रहा होवे, जिहड़ा मर्जी जाके जो भी गलत करना शुरू कर देवे, उहनूं कोई टोके ना, समझावे ना। हाँ बिल्कुल, इत्थे तो यहो सामने आ रहा है निकल के ये बड़ा दुखदाई है। जी। जी बिल्कुल। सो ये सन सरदार रजिंदर सिंह, जो असी गलबात करी आ होली बनाम होला मोहल्ला, कि किस तरह गुरु गोबिंद सिंह पातशाह ने सानू उस जिहड़ी आ एक ब्राह्मणी कल्चर जिहदे विचों होली चों कढ के एक सानू नवां सभ्याचार जिहड़ा दित्ता, सिख सभ्याचार। पर असी अज फिर उत्थे जा के उस दलदल दे विच खड़े हो गए हैं, और साडे जिहड़े अस्थान ने जिहड़े जिहड़े रिप्रेजेंट करते हैं कौम नूं, तख्त ने साडे, उन्हां तख्तों के उत्ते उस चीज़ दी जिहड़ियां धज्जियां उडाइयां जांदियां। आम देखते हैं असी अजकल उस तों भी थले गिर के जो हुण घटनावां हो रही ने, किस तरह इन्हां अस्थानां दे उत्ते जिथे गतके दी प्रैक्टिस हुंदी सी, घोड़सवारी हुंदी सी, घोल हुंदे सी, शरीरक जिहड़े आ उत्थे करतब दिखाए जांदे सी, उत्थे अज किदां दी हुल्लड़बाजी हुंदी आ, ये निकल के जिहड़ा सब कुछ सामने आया। बबर सो शेर सिंह जी, एक बुराई ना पहला तो चल रही सी, जी वो कुछ कहिंदे ने घटी है, मैं तुहानूं दस्सिया, मैनूं काफ़ी समा हो गया मैं गया नहीं, लेकिन पहला तो मैं अपनी अखां नाल वेख्या है। जी एक ते हिंदू कौम दे विच उस दिन भंग पीन दा रिवाज है, ये काम जिहड़ा है इत्थे आनंदपुर साहब भी चलता सी, और निहंग ते ये करते ही ने, भंग पीते ही ने, जी और थां थां ते बैठे हुंदे सन शरदाई रगड़न वाले, वो भंग रखी हुंदी सी उहनां ने। बिल्कुल कोई भी नशा होवे उहने ते मत मारनी मारनी है। बिल्कुल जी ये जरूरत इस गल दी सी कि जदों शुरू होया सी उदों ही स्ट्रिक्टली इहनूं चैक कीता जांदा, ना श्रोमणी कमेटी इहनूं अलाउ करदी ना सरकार अलाउ करती, बल्कि बिल्कुल इहदे ते सख्त कार्रवाई करती। एक ये भी वड्डा कारण हो सकता है, जी बिल्कुल ये बिल्कुल ते खोज तो बाद पता लगेगा, उसकी इन्वेस्टिगेशन तो बाद पूरा पता लगेगा, लेकिन ये भी कारण हो सकता है। और जे कारण ना भी होवे ते ये कारण कदी भी बन सकता है, इन्हू भी पूरी तरह बंद कराना चाहिए। बिल्कुल जी बिल्कुल। एक नशा जिहड़ा बंदे ये नूं, कोई एक्सक्यूज नहीं कि निहंग ने ते ये भंग पींदे ने, हाँ उसे पब्लिकली किसी नू अलाउ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल जी और बिल्कुल। उन्हें पीनी है तो पी के अपने घर बैठे, उत्थे आके हुल्लड़बाजी करने की किसी नू इजाजत नहीं होनी चाहिए। जी। सरकारां भी डरदियां ने कि उत्थे जी सिख महसूस कर जाएंगे कि सरकार ने कार्रवाई की, लेकिन जो कुछ ये होया उस नौजवान नू जिवें मार दिता गया, उसकी जान नालों कीमती तो कोई गल नहीं हो सकती। बिल्कुल जी बिल्कुल। तो इस तो पहला कि होर कोई यहो जे दुखांत वापरन, इन्हां चीज़ों ने चेक करना चाहिए। जी बिल्कुल। सो अपना समा भी हो गया, आप हुण इत्थे समाप्ति करते हैं प्रोग्राम दी। सो बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा साडे नाल जुड़न लई, ते इस मसले दे उत्ते सांझ पाउण लई। इत्थे फतेह बुलाउने आपां, वाहिगुरु जी का वाहिगुरु जी खालसा का खालसा, वाहिगुरु जी की वाहिगुरु फतेह। जी की फतेह।